अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम दोस्तों, आज हमारा सबक है तख्ती नंबर 25। माशाअल्लाह तकरीबन सभी वीडियो में बात बताई जा चुकी है कि हमारा जो सबक शुरू हुआ था तख्ती नंबर 9 से शुरू हुआ है और आज 25 है। तो सभी साथियों से जो वीडियो देखते हैं और पसंद करते हैं उनसे दुआ की भी दरख्वास्त है और शेयर और लाइक वगैरह करने की भी। पढ़िए बेटे। लफ्ज़ अना में नून के बाद का अलिफ कहीं पढ़ा नहीं जाएगा, अना की तरह पढ़ेंगे, जबकि इस पर वक्त न करें।
माशाल्लाह भाई माशाल्लाह।